वालेकुम दोस्तों, आज वीकेंड है, सैटरडे नाइट है। तो दोस्तों के साथ हम सिटी हाउसिंग आए हुए हैं। खाना भी बाहर ही खाया आज। तो अभी हल्की हल्की बारिश हो रही है और बारिश में हम लोग फिर रहे हैं। काफ़ी अच्छा मौसम है। काफ़ी गर्मी थी, उसके बाद आज बारिश हुई है तो काफ़ी बेहतर हो गया मौसम। तो अभी मज़ा आ रहा है काफ़ी। रात को काफ़ी अच्छा मौसम था, तो हम दोस्त आए हुए थे सारे इधर। कल रात को बारिश हो रही थी, तो अभी आज मैं सुबह आया था इधर देखने के काम कितना रह गया। तो मैं वीडियो में डाल दूँगा, आप लोग भी देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अब तो थोड़ा सा ही रह गया बस काम। चंद दिनों में इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा ये भी।
सिटी हाउसिंग से घर जाते वक्त मैं रास्ते में मवेशी मंडी रुका था। ईद उल अज़हा करीब है तो मंडी सजी हुई है, लेकिन अभी तक उस तरह का ना ख़रीदारों का रुझान है मंडी की तरफ और ना ही अभी इतने जानवर आए हैं। कुछ ये कोरोना का इशू है, इस वजह से भी अभी ख़रीदार भी कम है और जानवर भी मंडी में कम है, नहीं तो इन दिनों में काफ़ी रश हो जाता है मवेशी मंडी में। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में ये बेहतर हो जाएगा मामला।